दोस्तों, ये बंदा चॉकलेट की मदद से बहुत ही कमाल कमाल के चीजों को बनाते रहता है, जैसे कि चॉकलेट का जिराफ, चॉकलेट का बाइक टेलीफोन और ना जाने क्या क्या। तभी इसका अमीर दोस्त एक चैलेंज देता है, अगर तुम इतना ही टैलेंटेड है तो चॉकलेट की मदद से पानी में रहने वाला खतरनाक जीव शार्क को बना देगा तो मैं तुमको 2 लाख रुपया दूंगा। लेकिन नहीं बना पाया तो तुमको हमें 4 लाख रुपया देना पड़ेगा। फिर क्या ये बंदा चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है और चॉकलेट की मदद से शार्क को बनाने के कोशिश में लग जाता है? क्या ये बंदा चॉकलेट की मदद से शार्क बना पाएगा? उसे देखने से पहले कौन कौन मानता है कि दुनिया में सबसे बड़ा योद्धा माँ होती है? उस प्यारी सी माँ के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। बंदा बहुत मेहनत करने के बाद चॉकलेट की मदद से खतरनाक शार्क को बना देता है और चैलेंज जीत जाता है, साथ में 2 लाख रुपया भी।